घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, सर्दियों के मौसम में सिर दर्द, नाक बहना, बलगम, तेज बुखार, आंखों में खुजली, जुकाम, ये सब बहुत ही सामान्य बात है। दोस्तों, सर्दी जुकाम एक तरह का संक्रमण है, इन्फेक्शन है, जो कई तरह के वायरस के कारण होता है। दोस्तों, जरूरी है कि हम इस जुकाम का इलाज जितना जल्दी हो सके उतना कर लें, क्योंकि इससे और कई तरह के संक्रमण पैदा हो सकते हैं, कई तरह के इन्फेक्शन पैदा हो सकते हैं, जैसे गला खराब होना, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया और इसके अलावा भी कई तरह की प्रॉब्लम है जो इसकी वजह से हो सकती हैं। इसलिए जितना जल्दी हो सके जुकाम का ट्रीटमेंट और जुकाम का इलाज कर लेना चाहिए। जुकाम के लक्षणों को ठीक करने के लिए, जुकाम की समस्या को ठीक करने के लिए आप कई ऐसे असरदार और प्रभावी घरेलू उपायों का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके इस्तेमाल से आप इस समस्या से बहुत आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा कि बचपन में जब हम लोगों को इस तरह की समस्या हुआ करती थी, खांसी, जुकाम, बुखार, ये सब हुआ करता था, तो हमारे पेरेंट्स हमें किशमिश तवे पर गर्म करके खिलाया करती थी। दोस्तों, किशमिश के सेवन से मुंह का स्वाद भी अच्छा रहता है और बुखार से लड़ने के लिए शरीर को ताकत भी बहुत जल्दी मिलती है। सर्दी जुकाम के उपाय में सर्दी जुकाम, खांसी, बुखार, इन सबको खत्म करने के लिए किशमिश का नाम सबसे ऊपर आता है। न केवल स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए बल्कि बड़ों के लिए भी ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही असरदार नुस्खा है। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें चाहिए सिर्फ किशमिश और सेंधा नमक। इन दो चीजों की जरूरत है। दोस्तों, थोड़ा सा नमक आप तवे पर डालें और किशमिश भी डालें और इन दोनों को मिलाकर इसको थोड़ा सा सेक लें और ठंडा होने के बाद पूरे दिन में 4 से 5 बार इसका सेवन करें। एक बार में आप 2 से 3 दाने, 4 दाने या 5 दाने तक भी इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, इस घरेलू नुस्खे से न केवल आपका वायरल इन्फेक्शन ठीक होगा, बल्कि गले को भी बहुत ज्यादा आराम मिलेगा, नाक बहना बंद हो जाएगा, बलगम खत्म होगा, खांसी, जुकाम, बुखार, इन सब से आपको बहुत तेजी से राहत मिलेगी और 1 या 2 दिन के अंदर ही आपका जुकाम, खांसी, बुखार ये सब छूमंतर हो जाएगा। दोस्तों, इसके साइड इफेक्ट बिल्कुल भी नहीं है। ये बहुत ही आसान और बहुत अच्छी रेमेडी है। आपको कहीं से बाहर से कोई चीज लाने की भी जरूरत नहीं होगी। आपके घर में सेंधा नमक भी होगा और किशमिश भी जनरली सभी के किचन में मौजूद होती है। ये दोनों ही चीजें बहुत ही इफेक्टिव हैं, बहुत ही फायदेमंद हैं। इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और आपको इस छोटी सी चीज ये जो देखने में लगती है किशमिश, आपकी इन सारी समस्याओं को बहुत आसानी से आपको छुटकारा दिला सकती है। दोस्तों, इसे आप जब तक आपकी खांसी, जुकाम, बुखार ये सब इन्फेक्शन ठीक ना हो जाए तब तक आप इसका हर रोज 3-4 बार या 5 बार भी इस्तेमाल करते रहें और आप देखेंगे कि 1 से 2 दिन के अंदर अंदर आपका ये जुकाम, बुखार, खांसी और हर तरीके का गले का इन्फेक्शन ये सब ठीक हो जाएंगे। यदि ये बीमारियां, ये मुसीबतें, ये मुश्किलें आपको ठंडी के कारण हुई हैं तो यकीन मानिए इसका इलाज इससे बेहतर कोई दूसरा हो नहीं सकता है। आप इसको इस्तेमाल करें और इन सब बीमारियों से, इन सब समस्याओं से बहुत आसानी से छुटकारा पा लें। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो और बताया गया नुस्खा भी आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी इसको शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपाय के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।